अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं जो आपकी रेमेडी बताने जा रही हूँ वो नज़ला ज़ुकाम के बारे में है। नज़ला ज़ुकाम जब होता है तो नाक की अंदरूनी झिल्ली में सोजिश हो जाती है या स्वेलिंग की वजह से नाक और आंखों से पानी बहने लगता है, सर में दर्द होता है। ये उस वक्त होता है या तो आपको ठंड लग जाए या बारिश में भीग जाने से या गर्म खाना खाने के बाद ठंडा मशरूब पीने से या धुआं या धूल मट्टी डस्ट वगैरह, या बहुत से लोगों को एलर्जीज भी होती है, डस्ट एलर्जी हो जाती है, तो इस वजह से उन्हें नज़ला या ज़ुकाम हो सकता है। एहतियाती तदाबीर में इसमें मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए और अगर कारपेट वगैरह हो तो उसको हटा देना चाहिए, क्योंकि कारपेट की जितनी भी सफाई की जाए तो उसमें कुछ बैक्टीरियाज रह जाते हैं। और आजकल जैसा कि एक वबाई मर्ज कोरोना का मर्ज फैला हुआ है, उसमें भी जो इनिशियल स्टेज होती है उसमें नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह होती है। तो अगर इस तरह के अलामात ज़ाहिर हों तो आप घर में ही चंद मौजूद चीज़ों से इसका इलाज कर सकते हैं। ये 3 दिन में इसके बहुत बेहतरीन नतीजे मिलते हैं। इसके लिए मैं आपको कहवा बनाने जा रही हूँ, जिसमें हमें चाहिए बनफशा के पत्ते, मुलेठी या इसकी स्टिक ले लें या इसका पाउडर, उनाब, ये एंटी एलर्जी होता है, और इसमें चाहिए हमें सौंठ, सूखी हुई अदरक को सौंठ कहते हैं, या फ्रेश अदरक हो तो वो भी डाल सकते हैं। इसके अलावा इसमें 2 या 3 लौंगे जाएंगी और इसको 1 गिलास पानी या 2 कप पानी में इसको बॉईल करेंगे। सबसे पहले हम बनफशा के पत्ते लेंगे। इसके बाद हम 3 तकरीबन इसमें उनाब डालेंगे। इसके बाद हम इसमें मुलट्ठी का पाउडर ऐड करेंगे, तकरीबन 1 चमचे के बराबर। इसमें मैं सौंठ का 1 पीस डाल रही हूँ, इतना बड़ा, या आप अदरक भी डाल सकते हैं। और 3 इसमें हम लौंगे डालेंगे। इसके बाद इसको ये 1 गिलास पानी या 2 कप पानी में इसको बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद इस तरह से आधा कप रह जाएगा, तो इसे गरम गरम रात में पीना है, सुबह और शाम लेना है। इंशाल्लाह 2 से 3 दिन में नज़ला बिल्कुल खत्म हो जाएगा, और जो गले में रेशा गिरता है या बलगम जो है वो उसके जरिए खारिज हो जाएगा और बहुत जल्दी आराम आ जाएगा। दूसरी बात ये कि ये 2 से 3 लौंगे आपको तवे पर सेक कर रात को सोते वक्त इसको मुंह में रखकर चूसना है। यानी इसको खाना नहीं है, सिर्फ इसका जो जूस है वो अंदर जाएगा तो गले की तमाम अमराज में फायदा करेगा और खांसी वगैरह में भी आराम आएगा। तो इस तरह करने से आपको 2-3 दिन में इससे रिलीफ मिल जाएगा। और दूसरी चीज मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये भुने काले चने और ये हमारे पास सफेद दखनी मिर्चें, इनको पाउडर बनाकर इसमें शुगर ऐड करके इसको लेने से भी नज़ला ज़ुकाम में बहुत जल्द आराम आ जाता है। तो व्यूअर्स, आप उम्मीद है आप इसको फॉलो करेंगे और इससे आराम आए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।